बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बनाएंगे कढ़ाई चिकन। बड़ी स्पेशल सी कढ़ाई है। एक चिकन जिसकी कढ़ाई भुर्जी बनवाएंगे। इस तरह 3 अदद प्याज बड़े साइज़ के, अदरक लहसुन 2 टेबल स्पून, 4 अदद हरी मिर्च, 2 टमाटर बड़े साइज़ के, 1 कप ऑयल, नमक 1 टेबल स्पून जो है ना आप लेंगे नमक, 1 टीस्पून लेंगे काली मिर्च और 1 टीस्पून लेंगे सूखा धनिया और सफ़ेद ज़ीरा, और ये सुर्ख मिर्च जो है मोटी वाली ये लेंगे, तकरीबन 20-25 दाने होंगे। ये भी कोई इस तरह की मिर्च जो है ना वो आप लेंगी तकरीबन कोई 10 अदद। पहले घी डालेंगे, प्याज डाल देंगे लाल करने के लिए। प्याज नरम हो गए हैं, ये देखें प्याज जो है ना आपके नरम हो गए हैं। अब ये मैं अदरक लहसुन इसमें डाल रहा हूँ। ये अदरक लहसुन मैंने डाल दिया। इस तरह इसको प्याज अब अभी हमारे वाइट ही हैं, और अब हम इसमें मुर्गी डाल देंगे। अभी हम सिर्फ नमक शामिल करेंगे इसमें। इस स्टेज पे सिर्फ नमक शामिल होगा, बकाया मसाले बाद में डाले जाएंगे। जब मुर्गी देखें फ्राई हो गई है, ठीक है, इसमें हम डालेंगे टमाटर। सूखा धनिया और ज़ीरा जो है ना हम टमाटर के साथ ही डाल देंगे। काली मिर्च डालेंगे अब। आप ये गोल मिर्च, इसको आप दम पे रखेंगे थोड़ी देर के लिए। मसाला चिकन मेरा बिल्कुल तैयार है जी। देखें बेहतरीन। आप नान के साथ खाएं, रोटी के साथ खाएं या चावल के साथ खाएं, हर लिहाज से बेहतरीन है ये।